सुन ची ना कि पाकिस्तान चलो पाकिस्तान की एक जब खाली ग्राउंड होता है कितना दिल से बुरा लग रहा होता है देखिए मैं अभी भी एक चीज़ बोलता हूँ कि स्टेडियम भरे होने चाहिए इसमें कोई शक नहीं है अगर मैं फिर अपने इन ओवरसीज प्लेयर्स की बात करता हूँ जो आई खेल के आए हैं जो आई नहीं खेल रहे हो इस दफा पी खेल रहे हैं इनके दिल में भी ये चीज़ आती होगी माइंड में आती होगी कि यार हम वहाँ खेलते थे कितना ही आवाम थी यहाँ तो कराची में लोग ही नजर नहीं आ रहे कराची की बहुत बात हो रही है कराची में लोग नहीं आ रहे कराची में लोग नहीं आ रहे मतलब अगर आप जो है ड्रेसिंग रूम में वो हेयर ड्रायर्स बांटने के बजाय जो है आप स्पॉन्सर को ये कह दें कि कुछ इलाकों से बसेस चला दें और लोगों को ले आए तो क्या उससे बेहतर नहीं हो सकता क्या फ्रेंचाइज का किसी पॉइंट पे जिम्मेदारी पिशावर तो की तो टीम है पिशावर का ग्राउंड तैयार हो रहा है पता नहीं कब होगा कब नहीं होगा तो फिर पिशावर की टीम है तो पिशावर के लोगों के बीच में भी तो जाके खेलो जिस लाहौर अंदर लाहौर में खेलती है कराची यहाँ पे खेलती है इस्लामाबाद पिंडी फ्री टिकट कर फिर तो आ जाएंगे मुझे ऐसे ही लग रहा है फ्री टिकट करते बाइक देना शुरू करते मुझे लगता है आम आ जाएगी बहुत सारी टिकट दे कुछ बाइक दे भाई हमें कुछ दे के लोगों को हम आ जाएंगे अदरवाइज नहीं आएंगे ये अच्छी अरे लोग हाँ आप पब्लिक की बात करें पब्लिक को लाने के लिए आपने कराची के आम के लिए किया क्या है अच्छी बात है, तो इधर चला अच्छा जाएगा तो आएंगे है। पब्लिक तो और दूर चला और जाएंगे नहीं नहीं आएंगे फिर तो बिल्कुल हाईवे पे ले जाएंगे तो भी है, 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 ये खत्म करना है लेकिन क्या करना चाहिए था कराची की आवाम को लाने के लिए स्टेडियम में आप बता दें क्या कहना चाहती है की बात करेंगे चेन्नई का स्टेडियम देख लो वन खड़े स्टेडियम देख लो दिल्ली का देख लो बेंगलुरु का देख लो स्टेडियम भरे पड़े यहाँ पर स्टेडियम में लोग आना पसंद नहीं करें क्योंकि पाकिस्तानी चैंपियन ट्रॉफी हार चुके हैं न्यूजीलैंड से ट्राई सीरीज हारे थे और अब अगर हम लोग अपने भाई लोगों की भी बात करें रिजवान की बात करते हैं कहते छक्के चौके फलस्ती को डेडिकेट कर दिए जाएंगे पैसे दो उनको छक्के चौके नहीं चाहिए और मैम उनको ये ये वो वो भारत वाले तो तो बड़ा मजाक उड़ा रहे रहे हमारा वो तो उनका सारे का का सारा मीडिया बड़ी उसके बड़ी ऊपर कर रहा है कि कि पाकिस्तानी इतने गरीब है कि ये दो का दे रहे हैं हैं। दे बांग्लादेशी तो तो खबर सुनते दर्शक हो তো তোরা তো খুব চিল্লা যে আমরা পিএসএল কে সাপোর্ট করব পিএসএল দেখব তা তোরা কেন বাড়িতে কেন বসে আছিস সব চলে যা তোরা পাকিস্তানের মাঠে খেলা দেখতে ওদের দর্শক হচ্ছে না বলে পাকিস্তানি মিডিয়া তারপর ক্রিকেট এক্সপার্ট যারা আছে তারা সব চিল্লাচ্ছে তোরা কি করছিস ভাই না তোরা শুধু সোশ্যাল মিডিয়াতেই চিল্লা চিল্লি করিস বাস্তবে কিছুই পারিস না এই কিছুদিন আগে তোদের ইউনিস চাচার লোকেরা বলছিল যে পাকিস্তান বাংলাদেশিদের জন্য ভিসা ফ্রি করবে তাহলে তো তোদের কোনো সমস্যাই নেই রে ভাই তোরা তো আরামসে যেতে পারিস পাকিস্তান তা তোরা যা গে ওখানে স্টেডিয়ামগুলো ভর্তি করগা কী করছিস তোরা না তোদেরকে আবার ক্যান্সেল করে দিচ্ছে ভিসা দিচ্ছে না তোদেরকে তোদের এই আন্দোলনের নাম করে যে চুরি চামাটি করছিস সেই দেখে ভিসা বন্ধ করে দিল না তোদের তোরা বলছিস না যে আমরা আইপিএল দেখবো না আইপিএল দেখবো না ওরা আইপিএল দেখছিস না দু হাজার পঁচিশে তাতে আইপিএল কিছু পার্থক্য হয়েছে কি মানে আইপিএলের দর্শক কমেছে কি কমছে না তো কিন্তু দেখ পাকিস্তানে তোরা বলছিলি যে পাকিস্তানকে সাপোর্ট করবো যা তোরা পাকিস্তানকে সাপোর্ট করগা গা পাকিস্তানকে না সাপোর্ট করলে দেখ পাকিস্তানের দর্শক হচ্ছে না এরপরে ওই যদি না দেয় তাহলে তো পাকিস্তানের পিএসএল বন্ধ হয়ে যাবে ওই জন্য বলছি ভাই দেখ তোরা যে রাজাকারগুলো আছিস বাংলাদেশে তারা সবাই চলে যা বাংলাদেশ থেকে তোরা সবাই চলে যা যে পাকিস্তানের স্টেডিয়ামে গিয়ে ম্যাচ দেখ তাহলে পিএসএলটা টিকে থাকবে তা না হলে নাহলে যদি তুলে নেয় তাহলে পিএসএলও বন্ধ হয়ে যায়। ভাই তোরা তখন কি দেখবি তোরা তোরা কি দেখবি তখন তোরা তোরা তো আইপিএল দেখবি না দেখছিস না দু হাজার পঁচিশে তখন তোরা কি দেখবি এই জন্য আমার বেশি টেনশন হচ্ছে তো তোরা চলে যা সবাই পাকিস্তান দিয়ে ওখানে গিয়ে স্টেডিয়ামগুলো ভর্তি করগা এইটাই আমার চাওয়া তোদের কাছ থেকে